हेलो भाई, कैसे हो आप सभी। आप में से किसी एक सब्सक्राइबर ने भाई ये बोला था कि ट्राइवस एक्वा ड्रॉप जो मैंने जेब्रोनिक्स में चलाया था ये वाला सॉन्ग, तो आप है ना गूगल में चला के देखो। तो भाई आ चुके हैं हम फिर लेके, तो इसमें हम चालू करते सॉन्ग। आप बताना कैसा लगा भाई। इसमें वॉल्यूम हाफ रहेगी इसमें, ठीक है। 15% से मैक्सिमम 30 आती है। तो बताना एंजॉय करके भाई कैसा है ना। देखते क्या फील आता है भाई। ये हाल रहा है पूरा।